हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर रवि कश्यप आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे टोरेक्स कफ सिरप के बारे में। इसके यूज़ क्या हैं, साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसका प्राइस क्या है, इसकी डोज़ किस प्रकार पेशेंट को देनी है। दोस्तों, ये सब जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। कृपया करके वीडियो अंत तक देखिए। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों, सबसे पहले हम इसके फार्मेसी के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, इसको टोरक्यो फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा दोस्तों टोरेक्स कफ सिरप को बनाया जाता है। और इसके प्राइस के बारे में बात करें तो ये आपको 100 ml की क्वांटिटी में आपको 120 रुपीज़ में आपको हर फार्मेसी पर आपको अवेलेबल मिलेगी। दोस्तों, इसमें पाए गए कंपोजिशन के बारे में हम बात करते हैं कि इसमें कौन कौन से कंटेंट हैं। तो दोस्तों, इसमें डाइफेंड्रामाइन 12.5 mg, अमोनियम क्लोराइड 125 mg, टर्पिन हाइड्रेट 7.5 mg, सोडियम सिट्रेट 55 mg दोस्तों इसमें मिला हुआ है। दोस्तों, अब हम इसके यूसेज के बारे में बात करते हैं कि इसको किन किन कार्यों में इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, यदि आपको किसी भी प्रकार की एलर्जी है तब आप टोरेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, सूखी खांसी है, तब भी आप इस कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। या आपको कफ वाली खांसी है तब भी आप टोरेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपको ट्रैवलिंग करते समय आपको वॉमिटिंग आती है तब भी आप टोरेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। यदि आपको कोल्ड या फिर कोई फ्लू है तब भी आप टोरेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल आप कर सकते हैं कोल्ड को ख़त्म करने के लिए। यदि आपको किसी भी प्रकार की स्किन पे इचिंग हो रही है या स्किन रैशेज आपको हो गए हैं तब भी आप टोरेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। यदि आपके स्किन पर किसी भी प्रकार की रैशेस पड़ गई हो या फिर रेडनेस पड़ गई हो तब भी आप टोरेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको ब्रोंकोराइटिस की समस्या है तब भी आप अलविदा खांसी टोरेक्स कफ सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम इसके डोज के बारे में बात करें तो दोस्तों इसकी जो डोज़ है वो आपके कंडीशन के अकॉर्डिंग ही आपको डॉक्टर द्वारा निर्धारित की जाती है कि आपकी मूल कंडीशन क्या है। वैसे इसकी नॉर्मल जो डोज़ है वो अडल्ट में 5 ml से 10 ml आपको 2 टाइम या 3 टाइम दे सकते हैं। और जो इसकी बच्चे की जो डोज़ है वो अब बच्चे की मूल कंडीशन पे ही आधारित है कि उसको कितनी मात्रा में इसकी डोज देनी है। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें कि इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो यदि आप टोरेक्स कफ सिरप आप अपने बच्चों को देते हैं या आप खुद सेवन करते हैं तो आपके स्किन की कुछ समस्या हो सकती है। या फिर आपको वॉमिटिंग आनी शुरू हो जाती है, या फिर सिर भारा भारा लगने लगता है, या फिर आपके शरीर पर बड़े बड़े से चकत्ते पड़ जाते हैं, या फिर आपका सिर भारा भारा लगने लगता है। दोस्तों, ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। इसके अलावा आपको कोई और साइड इफ़ेक्ट दिखते हैं तो अपने डॉक्टर से तुरंत इसके बारे में जानकारी दें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए दोस्तों आपका धन्यवाद।